गुड मॉर्निंग गाइस। ये देखिए कल की बर्फ़ गिरी हुई है यहाँ। रात भी बर्फ़बारी हुई है। ये पार्क है हमारी यूनिवर्सिटी के बाहर। ये देखो कारों की छतों पे कैसे गिरी हुई है बर्फ़। यहाँ बच्चे आके खेलते हैं सुबह शाम। अब बर्फ़ गिर गई, अब तो आता ही नहीं है कोई भी। ये देखिए किस तरह से बर्फ़ गिर रखी है। अभी तो शुरुआत है, अभी और गिरेगी बर्फ़ यहाँ। दिसंबर में और जनवरी में, फरवरी तक यहाँ पे बर्फ़ गिरती है। ये देखिए मौसम फिर ऐसे ही हो रहा है। ठीक है गाइस, ये वीडियो मैं यहीं फिनिश करता हूँ। मेरी बस आ गई है, काम पे जा रहा हूँ। आज भी हवा चल रही है। ये वीडियो यहीं फिनिश करके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।